हेलो गाइस, दिस इज़ नॉलेज टॉपर और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस्लामियात से रिलेटेड कह सकते हैं आप, इस्लामिक फाइनेंस से रिलेटेड कह सकते हैं आप। हम नेचर ऑफ शरिया रूलिंग की बात करने वाले हैं आज। 6 जो है वो रूलिंग्स हैं शरिया की, ठीक है जी, जिसमें सबसे पहले आती है हलाल। तो आइए चलिए जी हम स्टार्ट करते हैं। अच्छा, हलाल के अंदर ये है कि जी ऑल दोज एक्ट्स दैट आर परमिटेड एंड डिक्लेयर्ड लॉफुल बाय शरिया, यानी कि हर वो एक्टिविटी, हर वो काम जो कि शरिया ने जो है उसको करने की इजाज़त दी है, यानी कि हर काम जिसको करेंगे आप तो उसकी इजाज़त आपको शरिया ने दी हुई है, ठीक है जी। जैसे कि एग्जांपल मैं यहाँ पे अगर आपको ले लेता हूँ कि कुरान में आता है कि आयत है कि जी अल्लाह ताला ने सेल को जो है वो अल्लाह ताला ने कहा कि आप जो है सेल कर सकते हैं, तो यानी कि सेल जो आप कर रहे हैं वो हलाल चीज़ है, जबकि रिबा वो अल्लाह ताला ने मना किया है, ठीक है जी, तो वो हराम के ज़ुमरे में आ जाएगा। जब रिबा मना कर दिया तो वो हराम है, ठीक है जी। तो मैंने आपको हलाल का बता दिया कि जितनी भी चीज़ें, जितनी भी एक्टिविटीज़ जो कि इस्लाम ने करने की इजाज़त दी है, ठीक है, वो सब जो है वो हलाल कहलाती हैं। एग्जांपल आपको सेल की दे दी कि अल्लाह ताला ने सेल को जो है वो हलाल करार दिया है। हराम की बात करें तो बिल्कुल हलाल का हलाल जो है, हराम जो है हलाल का ऑपोजिट है बिल्कुल, कि यहाँ लिखा है ऑल दोज एक्शंस दैट आर प्रोहिबिटेड एंड डिक्लेयर्ड अनलॉफुल बाय शरिया, यानी कि हर वो काम जो कि शरिया ने मना किया है करने से वो हराम के ज़ुमरे में आ जाता है। अब इसकी भी सिचुएशन है कि इम्परमिजिबिलिटी, यानी कि जो मना किया गया है वो कहाँ से ड्राइव हो रही है, या तो वो कुरान से साबित है, या तो वो हदीस से साबित है, या इजमा के ज़रिए साबित हुई है कि भाई अगर आप ये काम करेंगे तो ये जो है वो इससे गुनाह मिलेगा, ये जो है वो हराम के ज़ुमरे में आ जाती है, ठीक है जी। इसकी एग्जांपल मैं आपको बता दूँ, रिबा यानी कि इंटरेस्ट अगर आप लेंगे तो वो हराम के ज़ुमरे में आ जाएगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान में जो है वो सेल को हलाल करार दिया है और हराम रिबा को करार दिया है, ठीक है जी। तो ये एग्जांपल थी ऐसी आपके लिए। उसके बाद जो है वो तीसरा है फ़राइज़। अच्छा, फ़राइज़ के अंदर ये होता है कि ऑल दोज एक्शंस दैट आर डिक्लेयर्ड मैंडेटरी बाय इधर कुरान और सुन्नह मुतवातिरा और इजमा, यानी कि अल्लाह ताला ने या कुरान में या शरिया ने जो भी चीज़ें मैंडेटरी करा दी, यानी कि उनको हरगिज़ इंसानों पर, मुसलमानों पर हर जो है वो कैबिनेट में आ जाएंगी। तो इसकी एग्जांपल जैसे कि आप नमाज़ पढ़ते हैं, नमाज को मैंडेटरी करार दिया गया है, आप ज़कात देते हैं, ज़कात को मैंडेटरी करार दिया गया है। ऑब्वियसली फॉर दोस्त एक पर्टिकुलर सिचुएशन होती है, अगर उनके पास इतना माल है, जो भी उसकी सिचुएशन होती है। और रोज़े की बात करते हैं और हम हज की बात करते हैं, जो कि साहिब इस्तात लोग हैं उन्हीं के ऊपर फ़र्ज़ है। तो जितनी भी फ़राइज़ हैं वो सब जो है वो फ़र्ज़ के जो है वो ज़ुमरे में आ जाते हैं, जिनको करना मैंडेटरी है, यानी लाजमी है। वाजिबात की बात करें तो ऑल दोज एक्शंस दैट आर डिक्लेयर्ड मैंडेटरी ऑन मुस्लिम्स बाय द नरेशंस व्हिच आर नॉट स्ट्रॉन्ग इन टर्म्स ऑफ नरेटर्स एज सुन्नह मुतवातिरा, यानी कि हर वो काम करना जो कि मैंडेटरी करार दिया गया है इन टर्म्स ऑफ नरेशन मुसलमानों पर, लेकिन वो इतने स्ट्रॉन्ग नहीं है इन टर्म्स ऑफ नरेटर्स के, ठीक है जी, एज सुन्नह मुतवातिरा। तो यानी कि बिल्कुल आप कह सकते हैं नियरेस्ट टू मैंडेटरी काम है, इनको लाजमी करना चाहिए, ठीक है जी। बिल्कुल आप जो ये है वो मैंडेटरी यानी फ़राइज़ के दर्जे पर नहीं है, लेकिन फ़राइज़ से बिल्कुल करीब करीब आप कह सकते हैं इनको वाजिबात, तो इनको जो है वो कर लेना चाहिए, तो वो बेहतर है, ठीक है जी। उसके बाद है सुन्ना। सुन्ना के अंदर यानी कि ऑल दोज एक्शंस दैट आर रिकमेंडेड टू बी परफॉर्म्ड बाय मुस्लिम्स बेस्ड अपॉन एसोसिएशन ऑफ दोज एक्शन विद होली प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कि हर वो काम जो कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को रेकमेंड किया है कि वो ये काम करें, वो सब जो है वो सुन्ना के जो है कैटेगरी में आ जाते हैं, जो कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद करके दिखाए हैं, उन्होंने खुद अपनी ज़िंदगी में किए। जितने भी काम उन्होंने रेकमेंड किए मुसलमानों को करने के लिए, जिससे अल्लाह ताला खुश होता है, वो जो है वो सुन्नह की कैटेगरी में आ जाते हैं। नवाफिल की बात करें तो ऑल दोज एक्शंस दैट आर मेड ऑप्शनल एंड रिवॉर्डेबल ऑन मुस्लिम्स बाय शरिया, यानी कि हर वो एक्शंस, हर वो काम जो कि ऑप्शनल करार दिया गया है मुसलमानों पर, अगर वो करेंगे तो उनको रिवॉर्ड मिलेगा, नहीं करेंगे तो गुनाह भी नहीं मिलेगा। तो वो सारी एक्टिविटीज़ जो है वो नवाफिल की कैटेगरी में आ जाती हैं, जिसको शरिया ने जो है वो नवाफिल का नाम दिया है। तो जी ये सारी आपके सामने 6 नेचर ऑफ शरिया की रूलिंग्स थी, मैंने आपको एग्जांपल के थ्रू समझा दिया। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो हमारे चैनल और पेज नॉलेज टॉपर को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। थैंक यू जी वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।